अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज का व्लॉग शुरू हो गया है और मैं तो कोशिश करता हूँ रोज़ाना व्लॉग बनाने की, मगर टाइम ही नहीं मिलता इन दिनों में। तो क्या कर सकते हैं, बस मसरूफियात है कुछ। बहुत जल्दी मैं टाइम मैनेज करता हूँ व्लॉग बनाने के लिए, तो फिर उसके बाद रोज़ाना व्लॉग बनाऊँगा। और आज आप लोगों को मैंने कुछ दिखाना है। सुबह सवेरे मैं ऊपर छत पे आया हूँ, तो इधर एक कमरा है। इस कमरे को मैंने वैसे खोला तो इधर से मुझे कुछ मिला है, आपको दिखाता हूँ। अच्छा, तो इधर जो है, इस चारे के अंदर इधर फाख्ता है। ये ऊपर फाख्ता है, जहाँ पे ठंडा रखा हुआ था हमने। फाख्ता का बच्चा है इधर, और इस जगह पे अंडा भी पड़ा, ये देखिए सामने आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। तो आप लोगों को अब ये जो है, ये मैं करीब से दिखाता हूँ। ऊपर चढ़ता हूँ। अल्लाह अकबर, ये देखें फाख्ता का बच्चा नज़र आ रहा है आप लोगों को। अच्छा, ये इधर से भी देख ले, ये रहा। अच्छा, इसके साथ साथ इसका जो अंडा है, ये इधर पड़ा हुआ है। ये रहा अंडा। मैं कहता हूँ इस अंडे को उठाऊँ, इधर से गिर जाएगा। तो एक मिनट पहले सेट हो जाऊँ, गिर ना जाऊँ। आए हाय, पहले इस अंडे को उठा लें। ये अंडा है क्या? एक अंडा दूसरा भी गिरा है, टूटा हुआ। अच्छा, इसे गिराओ। मेरे ख्याल में ये अंडा जो है, ये भी ख़राब है। ये देखने इसका जो है रंग थोड़ा चेंज है। ये मुझे ख़राब लग रहा है। लाइट इस पर लगाई हुई है। को भी सही जगह पे रखते हैं। अल्लाह अकबर। इधर ऊपर रख लिया अंडे को। पाख्ता को हाथ लगाइए। पाख्ता ये हिल गया। नीचे ले आए, देखना। नीचे कैसे ले आऊं यार, बच्चा है। मैंने भी तो देखना है। एक मिनट, अभी मैंने खुद भी सही नहीं देखा। कर ले। ये रहा पाख्ता है। ये जो छत्ता आप लोग देख रहे हैं तंबूरियों का, ये इसमें अभी एक अंडा है और इसमें बच्चा भी है। मेरे ख्याल में उमर कह रहा है। देखो इसे, चेक करो। ये नहीं है, रहा नहीं है इसमें। वो किधर है? ये नहीं है। ये जो है चक्का, ये उस जगह पे ऊपर, उस जगह पे बहुत बड़ा था, ये हमने तोड़ा हुआ है। और एक ये भी बना हुआ है, ये देखें। ये सारा चत्ता बना हुआ है। ये भी लोग कर रहे हैं, ये भी एक न एक दिन तोड़ेंगे। एक न एक दिन तोड़ेंगे। और एक जो है, ये आज की गुड न्यूज़ थी कि इधर फाख्ता का बच्चा है और अंडा भी है साथ। अभी पता क्या करना है? बच्चा आ गया ना, इसके लिए खुराक की भी जरूरत है। खुराक जो है, ये तो अभी बच्चा है नहीं, तो हम बाजरा लाएंगे तो इसके जो होंगे माँ बाप, वो खुद ही ले आएंगे इधर। हाँ, एक काम करते हैं, बाजरा लाते हैं। तो बाजरा जो है हम इधर ही ऊपर रख लेंगे इस तरह। तो इधर जो होंगे फिर आ जाएंगे, जो भी आते हैं परिंदे वगैरह, वो उठाएंगे। शायद इसके माँ बाप भी आ जाएंगे, वो भी उठाएंगे, तो फिर इनको खुद ही दे देंगे। तो फिर बाजरा ले आओ ना दुकान से, जाओ। ठीक है। तो यही बस आज की गुड न्यूज़ थी कि इधर फाख्ता का बच्चा आया हुआ है। और मैं तो जैसा जैसे मैंने देखा तो मैं हैरान हो गया, मुझे तो पता भी नहीं था कि फाख्ता का बच्चा है इधर। हम जो है सुबह सवेरे इधर इसलिए आए थे कि ये जो टेबल था, ये टेबल ये हमने इधर रखना था, तो इसलिए हम ऊपर आ गए थे। तो जैसे उमर की नज़र पड़ी तो मुझे कहता है, वो देखो भाई फाख्ता है।
और इसका अंडा है। तो बस ये फिर मैंने देख कर चेक किया, तो बस इसलिए फिर मैं ऊपर आ गया हूँ। तो अच्छा लगा, फाफ्ता को भी देख लिया, मज़ा आया। तो अभी जो है इनको और तंग नहीं करते और बस इधर से चलते हैं, दरवाज़ा बंद करते हैं। उमर को मैंने बोल दिया है, वो अभी जा रहा है बाजरा लाने, और फिर उसके बाद वो जो बाजरा है हम इधर ऊपर परिंदों के लिए डालेंगे, आएंगे परिंदे और वो खुद ही खाएंगे। तो अभी उसका इंतज़ार करता हूँ, जैसे वो आता है तो बस ये परिंदों के लिए बाजरा वगैरह भी डाल देते हैं। और जो है इधर जो भी चत्ता है मक्खियों का, तंबूड़ियों का, तो ये भी तोड़ना है किसी न किसी दिन, क्योंकि ये फिर बड़ा हो जाता है ज़्यादा, फिर इधर बहुत ज़्यादा तंबूड़ियाँ होती हैं, तो फिर हमारे लिए मसला बन जाता है। तो इससे अच्छा कि काट दें। और इससे पहले जो है तंबूड़ों के एक दूसरा चत्ता था, इधर हमारी जो टैंकी है पानी की, इधर चत्ता बनाया हुआ था इस जगह पे। अभी भी देखें एक तंबूड़ी है, ये इस जगह पे एक चत्ता बनाया हुआ था, तो मैंने तोड़ दिया। तो यही था बस, अच्छा था वो भी मैंने तोड़ दिया, मैंने वो भी दिन पर दिन वो लोग बड़ा होता जा रहा था, वो जो चत्ता था तो इनका मक्खियों का, तंबूड़ियों का। तो अभी जो है उमेर आ जाए तो फिर उसके बाद सारा बाजरा वगैरह डालते हैं और अपना आज का टास्क कंप्लीट करते हैं। अच्छा, तो उमेर बाजरा ले आया है और अभी इसमें बाजरा डालेगा परिंदे के लिए। चलो डालो बाजरा। धूप भी बहुत ज़्यादा है, गर्मी है। बारिश हो जाए, दुआ करें आप सब कि मौसम अच्छा हो जाए, मज़े का हो जाए। क्या छोड़ो यार, जल्दी है डालो बाजरा। पानी भी डालना है। पानी के लिए किधर गया बर्तन? किधर है? इधर तो नहीं है। इधर भी नहीं है। इधर गया बर्तन पानी के लिए? मिला? नहीं मिला। अब क्या करें फिर, किस में डालें पानी? बोतल मिल गया है इधर, और अभी उमर इसको उमर ये भी नहीं काट पा रहा, देखना इसको सिर्फ देखो, ये बंदा ये भी नहीं काट सकता। मियाँ जल्दी करो। हाँ, अब काट दिया। अच्छा, इसमें पानी डाल दो, जाओ जल्दी करो। क्या कुछ नहीं, जल्दी करो शाबाश। इधर जो है पानी भी आ गया है, पानी भी इधर रख लूँ। हाय हाय, रख दिया इधर पानी भी। अब जो है मैं आज जुम्मे का दिन है, तो मैं नहाने जा रहा हूँ, गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। तो अभी जो है मैं अपने ब्लॉग को इधर ही एंड करता हूँ। ये था हमारा आज का छोटा सा व्लॉग, मज़ेदार व्लॉग। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दे, शेयर कर दे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। अल्लाह हाफिज़।